हेलो फ्रेंड्स, तो बिल्कुल हम वापस आ चुके हैं एक नए प्रॉब्लम के साथ। तो ये प्रॉब्लम है कि किनान मास्टर में हम जब वीडियो एडिटिंग करते हैं तो सिंपली से क्या होती है कि जो लास्ट पॉइंट होती है वॉइस या म्यूजिक को बिल्कुल सुनाई ही नहीं देती है, एकदम ना के बराबर में सुनाई देती है। तो बिल्कुल इसी प्रॉब्लम पे हम आज बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी तक नीचे ने सब्सक्राइब बड़ा बटन नहीं दबाए हैं तो नीचे दबा दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए मैं आप वीडियो को सिंपली से स्टार्ट करता हूँ बिना टाइम गवाए। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे जी सिंपली से कि किस तरह से होती है प्रॉब्लम, तो वो भी मैं दिखा दूं। तो यहाँ पे सिंपली से किनान मास्टर सिंपली से ओपन कर लेना है। ओपन करते ही तो आप लोग जो भी वीडियो एडिटिंग करते हैं उसे आप सेलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए मैं आपको एक वीडियो सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक वॉइस वाला वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि वॉइस जिसमें हो। तो चलिए मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ वॉइस का। यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको को तरसा दूंगा। जैसे कि आपने देखा लास्ट में म्यूजिक एकदम डाउन हो गई थी। तो चलिए मैं वॉइस को बीच से कट करके आपको सुनाता हूँ। दोनों में हरा दूंगा और अभी तो देख रहे हैं यहाँ पे पूरा का पूरा डाउन हो रहा है। हरा दूंगा और अभी तो चलिए आपको मैं बताता हूँ कि किस तरह से आप प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह बगल में एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ध्यान से, इसमें सिंपली से क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे तीसरा नंबर पे आ जाना, ऑडियो फेड आउट। इसको रहेगा इनेबल, तो इसको डिसेबल कर देनी है। सिंपली से बिल्कुल डिसेबल कर देनी है, जैसे कि मेरा वीडियो में आप देख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे टिक का ऊपर में ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना। उस पर क्लिक करने के आज के बाद मुझे अपनी शक्ल में दिखाना। अच्छा जी बेटा, प्यार हो या नफरत दोनों में हरा दूंगा और अभी तो मुंह जैसे कि देखा लास्ट आवाज तक एकदम क्लियर साउंड आ रहा है, एकदम क्लियर सुनिएगा ध्यान से। दूंगा और अभी तो मुंह। तो आई होप ये 100% आपको हम कह सकते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। तो नीचे आपका भी कोई प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं टेक के मामले में, तो आपका वीडियो भी आएगा। तो सिंपली से मैं बता दूं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दिया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड करके सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबा दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए भी बाय।